क्या आप लोगों को पता है कि रायगढ़ में ऐसी खूबसूरत जगह मौजूद है? अगर गर्मी में पहुंच गए तो बल्ले बल्ले। तो गाइस, जैसे ही हमें रायगढ़ का वाटरफॉल के बारे में पता चलता है तो हम लोग निकल जाते हैं रायगढ़ के वाटरफॉल की ओर। कुछ किलोमीटर चलने के बाद हम लोग पहुंच जाते हैं। वहां पहुंचने के बाद हमने देखा पेड़ों के बीच उपस्थित ये मस्त वाटरफॉल। वहां पहुंचने के बाद देखा कि वहां तो बहुत सारा आम गिरा था, तो हम सब लोग आम उठाने में लग गए। उसके बाद हम लोग जंगल झाड़ी से होते हुए निकल गए ऊपर की ओर। ऊपर का नज़ारा भी बहुत अच्छा था। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनके लिए रवि की ओर से आम खाओ, मजे करो।